आपके साथ क्या हो गया है? ये देखिए, आप जोश में आ गए भाजपा नेता, जोश में आ गए, जोश में आ गए आप। आज गुरुवार को बिहार में ये हालात हैं। पीएम मोदी की मां को गाली दिए जाने के विरोध में बीजेपी ने बिहार में गुरुवार को 5 घंटों के लिए बंद बुलाया। इस बिहार बंद ने जो बिहार का हाल किया है, जो वीडियो सामने आ रहे हैं वो हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं सत्य हिंदी और मैं हूं आपके साथ कृति सिंह। एनडीए के बिहार बंद के नाम पर गुरुवार को हर तरफ अफरा तफरी और गुंडागर्दी देखने के लिए मिली। इसकी वजह थी बिहार के लोगों का बिहार बंद में साथ ना देना। कोई अपने काम पर जाता दिखा, कोई परीक्षा देने, तो बीजेपी कार्यकर्ताओं ने लोगों को रास्ते में रोककर धक्का मुक्की करके वापस भेजना शुरू कर दिया। पहले आप स्थानीय बीजेपी नेता का ये वीडियो देखिए, जिसमें वीडियो बनाने वाले शख्स ने नेताजी से पूछ लिया कि बिहार बंद तो बोल रहे हैं पर दुकानें तो खुली हैं। इस पर नेताजी ने क्या कहा और क्या किया, देखिए। दुकानें सब खुले, आप कह रहे हैं कि बंद हुआ है, सब बंद हो रहा है, बंद हो रहा है। क्या बोलेंगे सर? बिहार बंद का असर यहाँ पे नहीं दिख रहा है कुछ। बंद करेगा। बोलिए सर कुछ, आप सीनियर नेता हैं, कुछ बोलिए। यहाँ पे कुछ बंदी का असर नहीं दिख रहा। ऑटो देखिए निर्धारित समय से खुल रही है, गुमटी खुली हुई है, होटलें खुली हैं। शौक लग गया क्या आपको? शौक लग अरे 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 अरे। इसी तरह रोहतास में काम पर जाते हुए एक युवक को बीजेपी कार्यकर्ताओं ने पकड़ लिया और जब युवक ने काम पर जाने देने के लिए कहा तो बीजेपी कार्यकर्ता युवक से भिड़ गए। अड्डा रोड से घुमाइए, लेकिन यहाँ पे हाँ नेता है पब्लिक को परेशान करने के लिए। परेशान नहीं कर रहे हैं, आरजेडी वाले बच्चों को परेशान नहीं कर रहे हैं, तो नहीं समझ रहे हैं। आरजेडी वाले कितना आरजेडी वाले प्रदर्शनकारियों ने तो महिला शिक्षक पर भी रहम नहीं खाया। बिहार के जहानाबाद में एक शिक्षिका को स्कूल जाने के लिए देर हो रही थी तो उसने बिहार बंद का विरोध किया। बीजेपी के महिला कार्यकर्ताओं ने शिक्षिका के साथ धक्का मुक्की और बदसलूकी की। क्या हो गया आपके साथ क्या हो गया है? एक युवती जिसको रेलवे एनटीपीसी एग्जाम में बैठना था, लेकिन बिहार बंद करने की वजह से प्रदर्शनकारियों ने स्कूल बस को रोक दिया और कई बच्चे परीक्षा में नहीं बैठ सके। आज किस चीज का एग्जाम है? रेलवे एनटीपीसी का एग्जाम है और आज रोड जाम है और भाजपा के राज में रोड जाम हो रहा है। सरकार है उनका, उसके बाद भी अगर रोड जाम करने की अगर नौबत आ रही है तो उनको इस्तीफा दे देना चाहिए प्रधानमंत्री के पद से और मुख्यमंत्री को भी इस्तीफा दे करके रोड जाम कर ले। बिहार बंद के दौरान एक घर के पास भाजपा के लोग टायर जला रहे थे तो घर के मालिक ने आकर कहा कि घर में हार्ट की पेशेंट हैं, इसलिए टायर थोड़ा आगे जला लीजिए। इस बात पर प्रदर्शनकारी भड़क गए। जी भैया, क्या नाम हो आपका? मेरा नाम पिंटू कुमार नायक। अभी आपके बदन पे ये जख्म है, कैसा जख्म है? वो हड़ताल की वजह से है। हड़ताल हम लोग को समर्थन करना है जाम का। मेरे घर के सामने टायर जला करके समाधि कर रहा था। हम बोले टायर नहीं जलाने की, मेरे हार्ट पेशेंट है, चाची हार्ट पेशेंट है। बोले टायर आगे जाके जलाओ। इसका नोका झुकी हुआ हटाने के लिए बात हुई, उससे आकर के डैगर मार दिया है पीछे से। ये देखिए डैगर मार दिया है, मेरा बेटा का भी डैगर मार दिया है। 16 साल का उम्र है, को मारा है। बेगूसराय बीजेपी जेडीयू के कार्यकर्ताओं ने अंबेडकर चौक पर जाम कर दिया और धरने पर बैठ गए। इसी दौरान एक गंभीर रूप से बीमार मरीज को उसी रास्ते से अस्पताल ले जाया जा रहा था, लेकिन उस मरीज को आगे भी नहीं जाने दिया गया, जिसकी वजह से मरीज की हालत और भी ज्यादा बिगड़ गई। बिहार बंद की इन तस्वीरों को देखकर ये सवाल उठता है कि ये विरोध करने का ये जो तरीका है, क्या ये सही है? खबरों का ये सच्चा और साफ अंदाज अगर आपको पसंद आया हो तो सत्य हिंदी को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन दबा देंगे तो अगली बड़ी खबर सीधे आप तक पहुंच जाएगी। फिलहाल के लिए इतना ही, नमस्कार। Copyright disclaimer under Section 107 of the Copyright Act 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, comment, news reporting, scholarship, and research.
Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing.